वेलकम टू फार्मर ऑक्स यूट्यूब चैनल। फार्मर ऑक्स के यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है। इन दिस वीडियो वी विल डिस्कस अबाउट द फार्मास्यूटिकल इंडस्ट्री एंड दिस प्रेजेंटेशन वाज प्रिपेयर्ड बाय मिस गंगा गवहड एंड गाइडेड बाय मिस्टर अमर रावल। सो वेलकम टू फार्मर ऑक्स यूट्यूब एजुकेशनल चैनल। सो आज की वीडियो में हम आपको प्रॉपर इन्फॉर्मेशन देंगे रिगार्डिंग द फार्मास्यूटिकल इंडस्ट्री। So first of all, what is the pharmaceutical industry? Okay, so it is the engaged with the manufacturing of API. It means active pharmaceutical ingredients, drug. In example, pharmaceutical dosage form, tablet, capsule, suspension, emulsion, parenteral preparations, as well as medical devices. So regulatory agencies in a few of the countries are as follow. Okay. So, ये काफी इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन है, ये टेबल काफी इंपॉर्टेंट है। ओके कि रेगुलेटरी एजेंसीज ऑफ ए वेरियस कंट्रीज। सो फर्स्ट ऑफ ऑल देखते हैं इंडिया। सो इंडिया की जो अथॉरिटी है वो है सीडेस्को। देन इन यूएसए इट इज यूएस एफडीए, यूके इट इज एमएचआरए, ऑस्ट्रेलिया इट इज टीजीए, कैनेडा इट इज हेल्थ कैनेडा, साउथ अफ्रीका इट इज एमसीसी, ब्राजील इट इज अनविसा, यूरोपियन यूनियन इट इज ईएमईए, and is Nigeria it is a NAFDAC. okay, so this is the information about the regulatory agencies ke jo pharmaceutical industry ko regulate karte hai to develop the various dosage form and the manufacturing of a various tablet, capsule, suspension, emulsion and a parenteral preparations, also the medical devices. okay, so ye hai pharmaceutical industry ka. next is the World Health Organization, Pan American Health Organization PHO, World Trade Organization and International Conference on Harmonization ICH, World Intellectual Property Organization are some international regulatory agencies and organization which also play essential role in a all aspect of a pharmaceutical regulations related to the drug products registration, manufacturing, distribution, price control, marketing, R&D, intellectual protections, etc. ओके क्योंकि प्रोडक्ट बनाने के बाद उसका आईपी राइट्स लेना भी जरूरी है। कोई भी नया इन्वेंशन करने के बाद, कोई भी नया रिसर्च करने के लिए, तो पेटेंट एंड इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी राइट्स वगैरह होना जरूरी है। देन आल्सो द प्रॉपर नॉलेज अबाउट द प्राइस कंट्रोल, मार्केटिंग, R&D, ओके एंड आल्सो द मैन्युफैक्चरिंग एंड डिस्ट्रीब्यूशन। सो फार्मा इंडस्ट्री का ये स्ट्रक्चर है, इट कंटेन्स द डिस्कवरी एंड डेवलपमेंट, मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर, मार्केटिंग सेक्टर एंड अवेबिलिटी सेंटर। ओके सो फार्मा इंडस्ट्री के अंदर ये मेन चार जो है वो इंक्लूडेड है। नेक्स्ट इज विच आर द डिफरेंट डिपार्टमेंट्स इन ए फार्मास्यूटिकल इंडस्ट्री। ये काफ़ी इंपॉर्टेंट पॉइंट है कि कई बार सबको ये जानना होता है कि फार्मास्यूटिकल इंडस्ट्री ज्वाइन करें अपन कौन से डिपार्टमेंट में जाना है। ओके सो फर्स्ट इज अबाउट द परचेस डिपार्टमेंट, स्टोर इट इज कॉल्ड RM&PM, देन F&D, ADL, technology transfer, production and packaging, quality control, quality assurance, regulatory affairs, maintenance, admin, HR, account and a IT department. okay, so ये अलग अलग 13 departments जो है वो cover हो गए। एक pharmaceutical industry जो है वो तैयार होती है, even उसके अलग अलग ये departments है। next is about the purchase. okay, so checklist to verify the documents of purchases department before and audit. okay, is the current list of vendor available, is the list of TSA BSA certified available, verify the address of the manufacturer supplier from current vendor list. okay, so ye sab jo functions hai wo aap dekh sakte hain regarding the purchase of a any raw material or a any excipients or drug. next is about the store, handling of receipt, store and इंश्योरेंस ऑफ रॉ मटेरियल्स, पैकिंग मटेरियल्स, ऑपरेशन ऑफ क्लीनिंग, वेरिफिकेशन ऑफ बैलेंस, ऑपरेशन ऑफ डिस्पेंसिंग बूथ, रिसीविंग ऑफ रॉ मटेरियल, पैकेजिंग मटेरियल फॉर स्टोर डिपार्टमेंट, गवर्निंग प्रोसीजर इन ए डिस्पेंसिंग रूम, क्लिनसिंग एंड ऑपरेशन प्रोसीजर ऑफ पास बॉक्सेस। दिस इज अबाउट द F&D, डिस्कवरी एंड डेवलपमेंट। ओके सो लिटरेचर सर्च इज द मेन थिंग। ओके so for literature search you can use the various websites like drugs.com, it is used for the information of drugs. then
tsrlinks.com/search3cfm, इट इज़ फॉर ए बायोफार्मास्यूटिकल क्लासिफिकेशन कि ड्रग कौन से क्लास की है, क्लास 1 है, टू है, थ्री या फोर। तो जो FND डिपार्टमेंट है उसमें ये सब जो वेरियस इंपॉर्टेंट वेबसाइट्स यूज़ किए जाते हैं, लाइक दिल्ली मेड तो फॉर US इनोवेशन इंफॉर्मेशन, rxlist.com फॉर है इनोवेटर एंड इट्स इंफॉर्मेशन, देन यूरोपियन पेटेंट इन होम पेज फॉर ए यूरोपियन पेटेंट्स, USPTO फॉर ए US पेटेंट। सो ये सब इंफॉर्मेशन आप कलेक्ट कर सकते हैं बाय यूजिंग द वेबसाइट एंड इट्स पर्पस। नेक्स्ट इज द ड्यू ड्रग एप्लीकेशन, एप्लीकेशन फिल विद FDA टू मार्केट न्यू फार्मास्यूटिकल फॉर सेल इन ए USA। टाइप ऑफ NDA, इन्वेस्टिगेशनल ऑफ ए न्यू ड्रग एप्लीकेशन, एब्रीविएटेड न्यू ड्रग एप्लीकेशन आर इम्पोर्टेंट। नेक्स्ट इज ड्रग मास्टर फाइल, सबमिशन टू FDA प्रोवाइड कॉन्फिडेंशियल डिटेल इंफॉर्मेशन अबाउट द फैसिलिटीज, प्रोसेस एंड यूज इन ए मैन्युफैक्चरिंग प्रोसेस, पैकिंग, स्टोर ऑफ वन और मोर ह्यूमन ड्रग्स। सो इट्स टाइप्स आर टाइप 1, टाइप 2, टाइप 3, टाइप 4 एंड टाइप 5। ओके, सो टाइप 1 टू 5 में जो अलग अलग टेबल्स में दिए हैं कि साइट, फैसिलिटीज, ऑपरेशन, पर्सनल, टाइप 2 के अंदर ड्रग सब्सटेंस इंटरमीडिएट, देन 3 के अंदर पैकेजिंग मटेरियल, टाइप 4 के अंदर एक्सीपिएंट, कलर, फ्लेवर एंड एसेंस, एंड इन टाइप 5 FDA एक्सेप्टेड रेफरेंस इंफॉर्मेशन। नेक्स्ट इज द ESMF एक्टिव सब्सटेंस मास्टर फाइल। ओके, सो एक DMF मेंटेन करना पड़ता है जिसको हम ड्रग मास्टर फाइल कहते हैं। सेकंड इज द ESMF एक्टिव सब्सटेंस मास्टर फाइल। सो इट इज सबमिशन मेड टू यूरोपियन ड्रग रेगुलेटरी एजेंसी ऑन ए कॉन्फिडेंशियली इंफॉर्मेशन ऑफ ए एक्टिव सब्सटेंस, प्री क्लिनिकल रिसर्च ऑन ए माइक्रो ऑर्गेनिज्म इन एनिमल एंड कंपाउंड कलेक्शन, रॉ मटेरियल एंड सोर्सेस। नेक्स्ट इज प्री फॉर्मुलेशन स्टडी, जो प्रैक्टिकल्स के अंदर आप करते हो इन एमफार्म एज वेल एज ऑल्सो इन रिसर्च। सो डिस्क्रिप्शन ऑफ API, फिजिकल एंड केमिकल फार्मास्यूटिकल प्रॉपर्टीज, ऑर्गेनोलेप्टिक, सॉल्युबिलिटी, आयोनाइजेशन, पार्टीशन कोएफिशिएंट, डिसोल्यूशन, क्रिस्टलाइजेशन, पॉलीमॉर्फिज्म, मेल्टिंग पॉइंट, बेलिंग पॉइंट, हाइग्रोस्कोपिसिटी, पार्टिकल साइज, शेप एंड सरफेस एरिया। नेक्स्ट इज द केमिकल प्रॉपर्टीज यू हैव टू चेक, ऑक्सीडेशन, हाइड्रोलाइसिस, फोटोलाइसिस, आइसोमराइजेशन, ओके, रेसेमाइजेशन, पॉलीमराइजेशन एंड चायरालिटी। फार्मास्यूटिकल प्रॉपर्टीज यू हैव टू चेक, इट इज ए पाउडर फ्लो, इलेक्ट्रोस्टेटिक चार्ज, वेटाबिलिटी, ऑस्मोलारिटी, सिरिंजाबिलिटी एंड रियोलॉजी। प्रोडक्ट डेवलपमेंट रिपोर्ट यू हैव टू प्रिपेयर इन द इंडस्ट्री, इट इज ए अप्रूवल सीट, टेबल ऑफ कंटेंट, इंट्रोडक्शन, समरी, ऑब्जेक्टिव, ड्रग सब्सटेंस, ओके, रेफरेंस प्रोडक्ट, टारगेट ड्रग प्रोडक्ट्स एक्सेट्रा, ऑल्सो द कंक्लूजन एंड स्टेबिलिटी स्टडी। नेक्स्ट इज प्रोडक्ट डेवलपमेंट रिपोर्ट, इट इंक्लूड्स द मैन्युफैक्चरिंग प्रोसेस एंड डेवलपमेंट, कंट्रोल ऑफ ड्रग प्रोडक्ट, कंटेनर क्लोजर सिस्टम, माइक्रोबियल एट्रीब्यूट्स, कंक्लूजन एंड रेफरेंस। नेक्स्ट इज द टेक्नोलॉजी ट्रांसफर, ओके, मेथड ट्रांसफर इज ए डॉक्यूमेंटल प्रोसेस दैट क्वालिफाई ए लेबोरेटरी, द रिसीविंग यूनिट इन एग्जाम्पल QC। ओके, सो टेक्नोलॉजी ट्रांसफर इज यूजफुल, ADL लेबोरेटरीज इज रिस्पॉन्सिबल फॉर डेवलपमेंट एंड वैलिडेशन ऑफ ए एनालिटिकल मेथड्स। ADL will prepare specifications and method of analysis based on the development report. The transferring units will provide the necessary training and assistance to receiving units. Next important thing is production and packaging. Okay, API and formulations. तो जो packaging जो होता है उसमें ये सब various instruments use हो सकते हैं. Okay, कि weighing balance है, mechanical stirrer, paste kettle, then rapid mixture granulator, fluid bed dryer, octagonal blender, multi mills, dust extractor, coating pan, hardness tester, alu machine, blister packing machine, cartoon overprinting machine. Okay, so ये सब machines and we are useful in a packaging. Okay, so this is about the rapid mixture granulator. Rapid mixture granulator is used for a mainly mixing purpose. इसके अलग अलग हमने पार्ट्स दिखाए हैं यहाँ पे,
फर्स्ट वन इज द टॉप लेफ्ट, सेकंड वन इज द टॉप फ्रंट, थर्ड वन इज द टॉप राइट, फोर्थ वन इज द टॉप रियर TRR, आफ्टर दैट यू कैन चेक द मिडल राइट, बॉटम राइट, बॉटम रियर, बॉटम फ्रंट, मॉडल लेफ्ट, ओके। सो यू कैन यूज द रैपिड मिक्सचर ग्रैन्युलेटर। नेक्स्ट इज अबाउट द फ्लूइड बेड प्रोसेसर, ओके। देन ऑक्टागोनल ब्लेंडर, दिस आर द वेरियस इक्विपमेंट्स। दिस इज द प्रोसेस फ्लो चार्ट फॉर ए ऑफ प्रोडक्शन डिपार्टमेंट। ये काफी इंपॉर्टेंट है, ओके। फर्स्ट ऑफ ऑल रिसिप्ट ऑफ रॉ मटेरियल, देन एनालिसिस ऑफ रॉ मटेरियल, डिस्पेंसिंग ऑफ रॉ मटेरियल, शिफ्टिंग ऑफ इंग्रेडिएंट, ड्राई मिक्सिंग, देन सैंपल ड्रॉ एट मिक्सिंग टाइम 3 मिनट्स, 5 मिनट एंड 7 मिनट। देन आफ्टर दैट ग्रेनुलेशन किया जाता है, ड्राइंग, सीविंग एंड मिलिंग, लुब्रिकेशन, सैंपल ड्रॉ एट मिक्सिंग टाइम, ओके, 3, 5 एंड 7 मिनट। देन कॉम्प्रेशन, सैंपल ड्रॉ एट इनिशियल स्टेज, मिडल स्टेज एंड फाइनल स्टेज, एंड द इंस्पेक्शन। देन रिसिप्ट ऑफ PM, एनालिसिस एंड डिस्पेंसिंग, पैकेजिंग, फिनिशिंग एंड फिनिशिंग इन ए गुड्स एंड स्टोर। तो मेनली ये जो फार्मास्यूटिकल टैबलेट्स के लिए इस तरह के प्रोसेस जो है वो अवेलेबल है इन ए प्रोडक्शन डिपार्टमेंट। नेक्स्ट इज द क्लीनिंग ऑपरेशन एंड वेरिफिकेशन ऑफ बैलेंस, क्रॉस चेक ऑफ RM weighing in a manufacturing department. Next is checking sieve integrity, cleaning and operation, vibro sifter, RMG, multi-mill, column mill, etc. Next is about the quality control. So different section in a quality control department are good laboratory practice, GLP, raw material, finished good, API, raw stability, hold time study, documentation जो काफी करना पड़ता है, ओके, स्पेशली फॉर RMS, STP, PMS, STP, GTP, ट्रेनिंग, QMS एंड SOPs. SOPs इट मीन्स स्टैंडर्ड ऑपरेटिंग प्रोसीजर। सो दिस आर द इम्पोर्टेंट पॉइंट्स। तो एंट्री एंड एग्जिट गवर्निंग प्रोसीजर इन ए QC, क्लीनिंग ऑफ लैब इंस्ट्रूमेंट, सैम्पलिंग टूल एंड ग्लासवेयर, रिसिप्ट एंड इंश्योरेंस ऑफ ग्लासवेयर्स, डॉक्यूमेंट कंट्रोल, हैंडलिंग ऑफ लैब रिएजेंट्स, एसिड एंड हजार्डियस केमिकल, वेरिफिकेशन एंड कैलिब्रेशन ऑफ डिफरेंट इंस्ट्रूमेंट, प्रोसीजर ऑफ जनरेशन ऑफ सर्टिफिकेशन ऑफ एनालिसिस, सैम्पलिंग ऑफ RM एंड PM, प्रोसीजर एनवायरमेंटल मॉनिटरिंग, एंड अबाउट द माइक्रो डिपार्टमेंट, डिटेल स्टडी एंड स्टेबिलिटी चैम्बर। सो दीज आर द वेरियस इंस्ट्रूमेंट विच आर यूज इन ए क्वालिटी कंट्रोल डिपार्टमेंट। कि समझो कि आपको QC के अंदर काम करना है, तो ये जो 30 वेरियस टेक्निक्स दी गई है एज वेल एज द इंस्ट्रूमेंट्स दिए हैं, वो आपको ऑपरेट करना अच्छे से आना चाहिए। कि जैसे HPLC, UPLC, TLC, गैस क्रोमेटोग्राफी, यूवी स्पेक्ट्रो, IR, मास, एटॉमिक एब्जॉर्प्शन, NMR, देन PH मीटर, पोलारीमीटर, हार्डनेस, वर्नियर कैलिपर्स, डिजोल्यूशन अपरेटर्स, पोटेंशियोमीटर, वे बैलेंस, ब्रुकफील्ड विस्कोमीटर, कंडक्टिविटी मीटर, रिफ्रैक्टोमीटर, ओके, ये आप लिस्ट दे सकते हैं कि कार्ल फिशर एपरेटस एक्सेट्रा। सो व्हाट इज द क्वालिटी, ओके, व्हाट इज द क्वालिटी? द क्वालिटी इज द डिग्री टू विच सेट इनहेरेंट प्रॉपर्टीज ऑफ ए प्रोडक्ट सिस्टम और प्रोसेस फुलफिल द रिक्वायरमेंट। ओके, समझो कि मटेरियल की क्वालिटी है तो अचीविंग ए 99% लेवल ऑफ ए क्वालिटी, इट मीन्स एक्सेप्ट इन 1% एरर। ओके, व्हाट इज द क्वालिटी? सो 99% लेवल ऑफ क्वालिटी एंड 1% वी एक्सेप्टिंग द एरर रेट, एंड एरर रेट रिजल्ट शुड बी 1% फेलोर। ओके, 99% इज इज ए क्वालिटी एंड 1% वी रेडी फॉर ए फेलोर। हियर इज अबाउट द ICH Q10, ICH 9001, ICH Q7, ICH Q9। सो ICH गाइडलाइंस है कि ICH Q10 इट्स फॉर ए फार्मास्यूटिकल क्वालिटी सिस्टम, ISO 9001 इट इज ए क्वालिटी मैनेजमेंट, ICH Q7 गुड मैन्युफैक्चरिंग प्रैक्टिस, एंड ICH Q9 क्वालिटी रिस्क मैनेजमेंट। सो दिस इज ऑल्सो इम्पोर्टेंट फॉर ए मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन रिलेटेड थ्रू एग्जामिनेशंस। क्वालिटी एश्योरेंस, ओके, डिफरेंट सेक्शन इन क्वालिटी एश्योरेंस डिपार्टमेंट, IPQA, QA इट मीन्स डॉक्यूमेंटेशन, QMS
APQR, BMR, PMR, qualifications, process validations, training management, packing, okay, and the SOPs. Next is the regulatory affairs. Okay, interference between the pharmaceutical industry and drug regulatories authorities, mainly involved in a registration of drug products in a respective countries, protection of human health, confirm about the safety, efficacy, quality of drug, appropriate and accuracy of a product information. Then also about the dossier, collection of a documents on the same subjects, especially to the subject file containing the detailed information about the product. This is about the regulatory affairs. Type of dossier are a CTD, ACTD and ECTD. CTD, it means a common technical document. Okay, so set up a specifications for the application of the dossier for the registration of a medicines designed to be used across the Europe, Japan, US quality safety efficacy information. Okay, through the CTD, mainly by ICH. उसके अलग अलग ये मॉड्यूल्स होते हैं, मॉड्यूल 1, 2, 3, 4, 5. नेक्स्ट इज ACTD, उसके भी अलग अलग पार्ट्स होते हैं एंड मॉड्यूल्स. ओके, यू कैन चेक द मॉड्यूल्स हियर. हियर आर द मॉड्यूल्स, मॉड्यूल 4, 5 इन ए डिटेल. नेक्स्ट इज अबाउट द मेंटेनेंस इन ए इंडस्ट्री, दिट इज ए आर ओ वाटर सिस्टम, यूटिलिटी, ETP and AHU. Okay, RO water, sand, filter membrane, filter conductivity, utility, it means the mechanical operations, cooling, tower, chiller, air compression and boilers. ETP means treat on wastage water and slurry. And AHU, it means important for the maintenance of environmental conditions like temperature, humidity and different pressures. Next is the admin panel, the management of office equipment, maintenance, clean and enjoyable working environment, managing other administrative staff and organizing and arranging coordinating meetings. Human resource department, it is called HR, for the recruitment and selection, training and development, performance management, promotion and compensation and management policy. Next is account department for the recording and reporting cash flow transaction of a company. Then information technology, IT, is the application of the computers and a telecommunications equipment to store, retrieve, transmit and manipulate data, often in the context of a business or a other enterprises. Okay, so thank you friends for watching this lecture and to get the knowledge about the pharmaceutical industry. If you have any query, you can suggest your suggestions in a comment box. So good luck and all the best for your exam preparations.